बात क्या है, हम मिडिल क्लास फैमिली हैं। ठीक है, हम गरीब आवाम हैं। हमारा घर है वो धूप में जलता है। ठीक है, तपता है, सड़ता है, पता नहीं क्या कुछ करता है, लेकिन घर जब जाए हीट होती है। एकदम से चार पे भी बैठे तो ऐसे लगता है जैसे हम वो तत्ते तवे पे बैठ गए। पंजाबी की कहावत है, तत्ते तवे तो भी भाई है तो मैंने तेरे यकीन नहीं। वैसे तो एसी का बेसिक मैं आपको बात ये बताना चाह रहा हूँ, एसी का फ़ायदा ये है। एक मिनट सर।